हाँ जी, तो आज मैं बना रहा हूँ हिमाचल में जो प्रसाद में हलवा चढ़ता है पहाड़िये को, उसकी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो उसमें 1 कटोरी आटा लेना है गेहूँ का और सेम कटोरी देसी घी में हम उस गेहूँ के आटे को अच्छे से ब्राउन होने तक पका लेंगे और फिर हम इसे हिलाते हुए इसमें ऐड करेंगे 2 कटोरी पानी की। ये एक मेज़रमेंट है 1, 1 और 2। और फिर इसमें 1 कटोरी जाएगी शक्कर और शक्कर डालने के बाद आपने इसे तब तक हिलाना है जब तक ये अच्छे से अपना घी ना छोड़ दे। और बस इसी के साथ आपका एक डिलीशियस और टेस्टी हलवा बनके तैयार है। एंजॉय करिए रेसिपी को और मुझे फॉलो करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।